तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। क्या है ये, क्यों है ये, क्या खबर, हाँ मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है। तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। क्या है ये, क्यों है ये, क्या खबर, हाँ मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है। तुमसे मिल अच्छा बड़ा फोन बढ़े ना दिला लो घर बैगन ठंडा जाए। तो गाइस यहाँ से फिर से बारिश हो चुकी है शुरू, भयंकर बारिश लगी हुई है। और सामने एरिया में देखो, आपको पूरी एरिया में बर्फबारी हो रही है। ये मम्मी ये देखो, यहाँ गिर रही है पूरी एरिया में बर्फ गिरी है यहाँ। और सामने यहाँ भी हल्की हल्की बर्फ लग गई है। मेरे पीछे अभी कुछ दिन पहले देखा होगा आपने, भयंकर बर्फ गिरी हुई थी। ठंड लग रही है बारिश से, और फिर से बर्फ गिरनी शुरू हो गई है। और चाचा जी आज दादी जी का मासिक पिंडदान था, बताया था ना मैंने। तो सुबह से हवा चल रही थी, हल्की हल्की बारिश हो रही थी। अभी लगी है खतरनाक वाली बारिश। तो चाचा जी वहीं पे थे, तो अभी यहाँ पे कोई आ गया है शायद हमारे घर में। तो चाचा जी मुझे कह रहे तुम छत बड़ी गाँव पड़ पहले मूल लोग बना तुम मूल पड़, तो मेरे तुम्हें पड़ ला, तुम दूर जाना। यहाँ लग रही है जबरदस्त ठंड। हवा देखो, चौकी आंधी हवा सरारा, बांजुला थोड़ो कसुका बारा, ठंडो मीठो पानी धारा, वखी मेरु गो डाणी बोग्याले छन, जया बाखरा चन, चिटे चोरेगी मने, वखी मेरु गो। तो बारिश और बारिश के साथ साथ बर्फबारी, बारिश और बारिश के साथ साथ ऊपर देखो पौड़ी डिस्ट्रिक्ट मोल का खाल थैली से सब जगह गिर रही है बर्फ। और हमारे यहाँ तो अभी हल्की हल्की गिर रही है, रात तक तो गिर जाएगी। और मैं जा रही हूँ नीचे, ये देखो देख रहे हो, घूम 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 कितनी तेज हवा चल रही है यहाँ। प्राण जाना एक ठंडल बाबा प्राण।